हेलो दोस्तों, मैं रोहित मिश्रा। जीबी ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैंने सोचा कि आप लोगों को और जितने भी हमारे अभ्यर्थी दोस्त हैं, जितने भी कैंडिडेट हैं असम राइफल के बारे में कुछ मैं बताता हूं। जो मैं पूरा पीएचडी पीएटी पास किया मैंने, जो 5 किलोमीटर की दौड़ की प्रक्रिया है वो मैंने पास कर लिया। 24 मिनट की समय मिलता है तो मैंने 19.5 मिनट में मारा, और मैं 2 महीना से दौड़ की तैयारी कर रहा था दोस्तों। और जो मेहनत करता है वो तो सफलता जरूर है, उसको मिलती है और मिलनी भी चाहिए। इसलिए कि और उसके बाद भी मेरे को पता नहीं था दोस्तों कि फिजिकल के तुरंत बाद टाइपिंग लेगा। उसमें लिखा हुआ था कि अन ट्रेडों के साथ मतलब लिपिक जो हुआ लिपिक और पिएगा वो होगा, लेकिन मेरे को पूरा कंफर्म नहीं था कि मतलब टाइपिंग लेगा ही लेगा। क्योंकि अगर मेरे को पता रहता तो मैं भी प्रैक्टिस करके जाता। ऐसे मैं तो 4-5 साल से तैयारी करता था टाइपिंग का पहले। तो इससे पहले मैंने ब्लॉग वीडियो बनाने के चक्कर में 1.5 महीना से टाइपिंग छोड़ रखा था, मतलब मैंने टाइपिंग छुआ भी नहीं। तो मैं जो मतलब ये होता है ना धक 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 धक, मैंने पीटी पेस्टी मैंने पास कर लिया। और मेरे को वो लोग बोले कि आज ही आपका कौशल परीक्षा जो कि मतलब टाइपिंग टेस्ट होगा। तो मेरे मन में भी मतलब एक होता है कि धक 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 कर रहा था कि क्या होगा क्या नहीं। शायद लड़के वहीं 100 में से 2-4 लड़के टाइपिंग टेस्ट में पास होते हैं दोस्तों। टाइपिंग टेस्ट जो होता है ना वो एक अलग ही होता है। तो मैंने जो लड़के आ रहे थे ना टाइपिंग टेस्ट करके, जो छट जा रहे थे, तो मैंने पूछा कि भाई कैसा टाइमिंग है। भाई टाइपिंग तो अच्छा है। कि कोई कोई बोलता था कि कीबोर्ड अच्छा नहीं है, कोई बोलता था कि लेसन बड़ी तगड़ा है, कोई ऐसे ऐसे मतलब 10 प्रकार के बोला था। तो मैंने भी बोला कि चलो भाई कोई दिक्कत नहीं है, मैं भी प्रयास करूंगा। अगर मेहनत किया हूँगा तो जरूर पास हो जाऊंगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो मेरा सबसे पहले क्या हुआ दोस्तों, मैं बता दे रहा हूँ आपको। जो दोस्तों जाएंगे इस वीडियो के अंत तक बने रहे और देखिए, और जो मेरे साथ बीता हुआ है मैं आप लोगों को जरूर बताऊंगा। मैं दीफू से आ गया हूं, मैं अपना टाइपिंग टेस्ट देकर आ गया हूं। मैं टाइपिंग में मेरा 59.30 का स्पीड था और मेरा 17 को गलती था। तो दोस्तों मैं आपको वीडियो के माध्यम से जरूर दिखाऊंगा और मेरी कैसे कैसे मेरी पूरी प्रक्रिया है मैं आपको सुना दे रहा हूं। अगर जो दोस्त अगर नहीं जानकारी है कि वो आगे क्या हो रहा है, कैसा प्रोसेस है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लग रहा है, जो मतलब जिसको बुलावा आया है, जिसका मतलब कॉल लेटर आया है, उसमें क्या क्या चाहिए कागज, मैं सब आपको वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों हमारे वीडियो के अंत तक बने रहें। और जो हमारे दोस्त अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरा चैनल का जो देख रहे हैं जेबीबी ब्लॉग। तो दोस्तों चलिए हम आपको बताते हैं कि सबसे पहले मैं डॉक्यूमेंट्स निकालता हूँ। तो सबसे पहले वो लोग बोला कि आप आरटीपीसीआर और आरएटी रिपोर्ट लेके आए हैं कि नहीं। तो मैंने बोला कि सर बोला कि मैंने सब लेके आया हूं। तो दिखाया तो मैं आरटीपीसीआर का जो होता है ना उसको मैंने एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, जो अपने मेरा प्राथमिक जो स्वास्थ्य केंद्र है, जिसका भी मतलब जहां भी अपना अलग अलग प्रखंड का स्वास्थ्य केंद्र रहता है, तो जो भी हो जिस मतलब राज्य का हो या जिला का हो या प्रखंड का हो तो अपना बनवा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। नेगेटिव रिपोर्ट आना चाहिए 72 आवर्स के अंदर, यानी कि 72 घंटे के अंदर आना चाहिए। तो मैंने मेरा 11 तारीख का था, दीपू में दिया था, 8 बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया था दोस्तों। तो मैंने 8 तारीख को ही आरटीपीसीआर जांच करवा लिया, एंटीजन होता है उसको, तो उसको मैंने जांच करवा रखा। मैं जांच करवाया तो मेरे को बड़ी फिर मैंने सोचा कि कैसा रिजल्ट आएगा कैसा नहीं, कोरोना टेस्ट है भाई, दिक्कत होगी ना। तो मैंने रिपोर्ट जारी किया, मैं ठीक किया। तो मैंने देखा कि बोला कि मेरे को अच्छा से नाम लिखिएगा। देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं, इसको हम दिखा रहे हैं आपको, वीडियो के माध्यम से जरूर दिखाएंगे और साफ अच्छा सा कि मेरा कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगा, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स नहीं। तो सबसे पहले उन लोगों ने मेरा आरटीपीसीआर मांगा। तो बोला कि आरटीपीसीआर जिसके पास होगा, जिस बंदे के पास होगा आरटीपीसीआर, वो बंदा इन करेगा, नहीं तो उसको बाहर जाना पड़ेगा, नहीं तो आरटीपीसीआर जांच करवा के लाओ। और आरटीपीसीआर जांच स्टेशन पे भी होता था, और एंटीजन जिसमें रिपोर्ट आना चाहिए और उसका सर्टिफिकेट चाहिए तो चाहिए, नहीं तो वो लोग निकाल देते थे। तो मैंने ये आरटीपीसीआर जो है ना प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र मैंने अपना बना रखा था। और उसको फिर मैंने ये मांगा। फिर उन लोग बोला कि आपका करेक्टर सर्टिफिकेट है कि नहीं। तो मैंने बोला कि हाँ सर मेरा करेक्टर सर्टिफिकेट है। तो मैंने करेक्टर सर्टिफिकेट भी निकाला। उसके बाद बोले कि रेसिडेंटल है नहीं, रेसिडेंटल आवासीय है।
तो वो भी लगेगा दोस्तों। जो मतलब कैंडिडेट है वो अच्छा से जान ले। मैं एक अच्छा से डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता दूंगा असम राइफल का, जो मेरे साथ गुजरा। मैं अभी दोस्तों मैं टाइपिंग टेस्ट मेरा हो गया और मेरे को रिटेन 19 जनवरी 2022 को है, और मैं अपना पूरा दिखाऊंगा, फोटो शोटो जितना भी लगा हुआ है, मैं झूठ नहीं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले RT-PCR चाहिए। RT-PCR के बाद से उसके बाद चाहिए क्या बोलते हैं दोस्तों, आइए तो दिखाते हैं। आप देख सकते हैं जो ये रोहित मिश्रा है, मैं रोहित मिश्रा हूँ। और जो मेरा देख सकते हैं इसमें प्राथमिक जो चिकित्सा पदाधिकारी का है, इसमें मोहर भी लगा हुआ है, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र चुंगाई बक्सर। मेरा नेगेटिव रिपोर्ट आया था, जो मैंने आपको साफ दिखा दे रहा हूँ 8/12/2021 को ये जो था ना मेरा, मैंने जांच करा रखा था कोरोना का। तो सबसे पहले ये मांगा गया, तो मैंने ये भी निकाला। और उसके बाद मांगा गया कि आपका जो कॉल लेटर, तो मैंने कॉल लेटर जो था दोस्तों, तो कॉल लेटर जमा हो जा रहा है वहां पर मतलब लग जा रहा है। उसके बाद जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म जो भरा था, तो वो भी आपको लगेगा। तो मैंने दो उसका ये फोटो स्टेट है, मैंने उसको फोटो स्टेट भी करा रखा हूँ। तो आप देख सकते हैं, मैं डायरेक्ट आपको दिखा रहा हूँ। जो हौलदार क्लर्क है सेल के हिंदू ब्राह्मण जो भी, मतलब तो रोहित मिश्रा है तो खैर ब्राह्मण होंगे ही। तो देख सकते हैं दोस्तों। तो इसके बाद ये लगेगा, उसके बाद जो कॉल लेटर आता है वो लगता है। तो कॉल लेटर, और ये देखिए ये मेरा करेक्टर सर्टिफिकेट है दोस्तों। तो देख सकते हैं जो मैं करेक्टर सर्टिफिकेट है, इसको मैं आपको वीडियो के माध्यम से जरूर दिखा रहा हूँ। तो ये जो मेरा करेक्टर सर्टिफिकेट है, ये भी करेक्टर सर्टिफिकेट है, आपको चाहिए तो चाहिए ही। और फिर दोस्तों देखते हैं ये टाइपिंग है, इसमें जो बंदा टाइपिंग का जो मांगा है ना, जो टाइपिंग मार रखा है, उसका सर्टिफिकेट चाहिए। तो मैंने भी सर्टिफिकेट मेरा है, आप देख सकते हैं रोहित मिश्रा जो भी, मतलब मैं अपना इंग्लिश हिंदी जो भी है अपना टाइपिंग है, तो टाइपिंग सर्टिफिकेट है दोस्तों। तो अब उसके बाद आते हैं दोस्तों, फिर मांग रहे थे सब कि मैट्रिक का मार्कशीट चाहिए। तो मैट्रिक का दोस्तों आप देख सकते हैं, ये मेरा मैट्रिक का मार्कशीट है। तो मैट्रिक का मार्कशीट चाहिए, तो मैट्रिक का मार्कशीट मैंने दिखाया। उसके बाद ये जो सर्टिफिकेट होता है ना दोस्तों, जो मिलता है 2 साल के बाद, तो ये दिखाया। और फिर इंटर का मार्कशीट, तो आप देख सकते हैं इंटर का मार्कशीट और सर्टिफिकेट। ये प्रोविजनल है क्योंकि अभी मैं 2019 में तो अभी मिला नहीं था मेरे को। ये हो गया दोस्तों। ये सब तो खैर एडमिट कार्ड है, मतलब इंटर का और 12th का, तो इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने सारी प्रक्रिया, मैंने जो था वो मैंने प्रक्रिया देख लिया दोस्तों, मैं वीडियो के माध्यम से आपको दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने जो डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया, जो भी कैंडिडेट है वो जान ले अच्छा से। और डॉक्यूमेंट्स जो था वो मेरा, मैंने सबको बता दिया कि ये ऐसे लगेगा। और दोस्तों 10 फोटो लगेगा, उस पर तो साफ कॉल लेटर पर लिखा हुआ कि 10 फोटो चाहिए, जो कि मैंने कर रखा था। मतलब 7-8 फोटो मेरा लगा, 8 फोटो लगा दोस्तों। और मेरा फोटो कितना बचा था, और कोई देखिए दोस्तों, तो मेरा 10 में से ये सिर्फ 1 फोटो बचा था, ओनली फॉर 1, सिर्फ केवल 1 फोटो बचा था मेरा। तो दोस्तों और मेरा ये प्रूफ था, कोई भी प्रूफ ले सकते हैं, ID कार्ड में कोई भी, आधार कार्ड, पैन कार्ड या वोटर ID कार्ड, जो भी हो आप, मतलब एक चाहिए तो चाहिए। तो ये मैंने सारी प्रक्रिया पूरा कर ली। डॉक्यूमेंट्स का जो मेरे, तो मेरा ये तो बाहर का काम था दोस्तों, लाइन लगा हुआ था। लाइन तो बहुत दूर तक लगा हुआ था दोस्तों, तकरीबन 500 मीटर दूर तक लगा हुआ था। मैंने भी सोचा कि चलो भाई, लग रहा है कि अब हम लोगों को दूसरे राउंड के लिए दौड़ना पड़ेगा, मतलब 2 बैच के लिए। तो कुछ दोस्तों ने बोला कि नहीं नहीं चलो, हम है ना, सबसे पहले लाइन लगेंगे। तो मैंने गेट पे जाके खड़ा हो गया दोस्तों। गेट पे खड़ा हो गया ना, तो गेट पे खड़ा हुआ था, बहुत सारे सिपाही भी थे, डर भी रहता, मतलब कि कोई मार ना दे, मतलब। लेकिन असम राइफल जो पुलिस है ना, जो मिलिट्री वाले हैं, बहुत ही माय डियर मतलब थे वो लोग। कोई बस बोलते थे, मारते नहीं थे, ऐसे डराए नहीं था। हम कहा जाएगा तो फिर लड़के बदमाशी करेंगे। तो मैंने अंदर पास कर लिया था दोस्तों। और मेरा बैच 400 लड़के का बैच होना, 400 लड़के का। और सबसे तो बात ये हुआ ना कि वो दीफू जो है ना, दीफू असम राइफल ट्रेनिंग सेंटर वो है, वो इतना खतरनाक दौड़ था ना, पूछिए मत दोस्तों। ऐसे करके ऐसे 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 पूरा था। और समझिए मत, रोड पे दौड़ हो रहा था दोस्तों, एकदम पहाड़ी, एकदम ऐसे चढ़ना उतरना, चढ़ाई के लिए एकदम बिल्कुल लग रहा था कि पैर मतलब रुक जाए। और उतरने के बाद तो लग रहा था कि जैसे एकदम साफ उतर आ जाता था। तो दोस्तों जो भी हमारे दोस्त हैं, कैंडिडेट हैं, वो बिल्कुल ध्यान से सुन लें। मतलब अब तक क्लर्क का जो है 16-17 तारीख तक लास्ट है, उसके बाद ट्रेड्समैन का है। तो दोस्तों ट्रेड्समैन के भी बारे में बताऊंगा, पहले मैं जो मेरे साथ बीता हुआ है मैं आपको सही जो है मैं बता दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये तो हो गया।
पीएचडी मैंने सबसे पहले तो मैंने 19.5 मिनट में अपना दौड़ कंप्लीट किया था दोस्तों, जिससे मेरे 18-20 लड़के मेरे आगे थे और उसके बाद मैं गया। उसके बाद सब धीरे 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 लड़के हैं, तो इसमें से 400 में 301 लड़के ने सिलेक्ट किया, 301 लड़के दौड़ में हैं। कुछ लड़के को दोस्तों हाइट में छाट दिया, तो कुछ का चेस्ट नहीं था, तो कुछ का वजन नहीं था, और मेरा जो हाइट था वो 68 था, और मेरा जो चेस्ट था 89 से 98 तक था दोस्तों। और उसके बाद मेरा वजन था शायद 2 kg ज़्यादा था, 66। तो वो भी मैंने जो मेरा मिला हुआ था ना, सब मैंने पीटी मैंने पास किया। तो सबको मेरे को शाम हो गया, और जो बोले थे कि आपका टाइपिंग होगा, तो बोले कि ठीक है। धक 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 कर रहा था दोस्तों, करेगा, क्योंकि टाइपिंग छोड़ा हुआ, और टाइपिंग टेस्ट एग्जाम होता है दोस्तों। आप समझ सकते हैं कि एग्जाम होता है, कोई भी एग्जाम हो, या रिटन टेस्ट हो, या टाइपिंग टेस्ट हो, या मेडिकल टेस्ट हो, या फिजिकल टेस्ट हो, उसके लिए तो मजबूत रखना पड़ेगा। तो मैंने भी मजबूत करके ही गया था कि जो होगा सो होगा, लेकिन मैं टाइपिंग निकाल के ही आऊंगा। जो मन में निश्चय कर लेता है ना दोस्तों, जरूर होता है, लेकिन ऐसा नहीं, घमंड से नहीं, मेहनत के काबिलियत से होता है। तो मैंने सोचा कि चलिए भाई अपने दोस्तों को वीडियो के माध्यम से बता दें कि मैंने भी जो नहीं जानते कि कैसे होता है, मतलब कैसे टाइपिंग है, कैसे टाइपिंग नहीं हो रहा है, तो सब आपको वीडियो के माध्यम से मैं बता रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए क्या हुआ। मैंने गया, मेरा नंबर आया, मेरा एक टोकन मिला हुआ था इतना लंबा सा, उसमें लिखा था रोहित मिश्रा, डेट ऑफ बर्थ, और जो मेरा क्या बोलते हैं आईडी नंबर था दोस्तों। तो मेरा आईडी नंबर मिला हुआ था, आईडी नंबर मिला था। और मैं जो मेरा ट्रेड था हवलदार क्लर्क के लिए, आप लोग समझ सकते हैं मैं हवलदार क्लर्क के लिए बात कर रहा हूँ अभी फिलहाल। तो जो मेरा आईडी नंबर था, तो इतना आईडी नंबर था असम राइफल के लिए, और मेरा आईडी नंबर उस पर लिखा था, और डेट ऑफ बर्थ, और मेरे पिताजी का नाम जो सन ऑफ हरेंद्र मिश्रा था, ऐसे करके था। तो वह उसमें मेरा अंदर गया, और मेरा कोड उसमें डिकोड किया, मतलब अंदर जो कोड होता है ना, मेरा जो डेट ऑफ बर्थ उसमें सिलेक्ट होता है, ताकि आप उसी मतलब जो मैटर आएगा, मतलब जो सॉफ्टवेयर पे वहां पर टाइपिंग हो रहा है दोस्तों। अगर किसी को जानकारी नहीं तो मैं बता दे रहा हूँ कि वहां पर जो भी असम राइफल का टाइपिंग लिए कर रहे हैं, वो मतलब टाइपिंग सॉफ्टवेयर पे हो रहा है। तो इसमें टेंशन लेने की नहीं है, ऐसा मैटर नहीं मिलेगा, और जो भी हो रहा है सॉफ्टवेयर पे हो रहा है। मेरा अगले बार आया, मेरे साथ 5 लड़का गया एक साथ, 10 सिस्टम था वहां पर दोस्तों। तो 5 लड़का हमारे साथ गया, 5 लड़का मेरे साथ गया। तो अंदर से तो सब लड़का इधर उधर सब की खोज रहा था कि कौन सा अच्छा मेरे को की मिल जाए, कीबोर्ड सब सोचता है कि मेरे को अच्छा मिल जाए ताकि मैं अच्छा से कवर करूं। तो मेरे सामने वाला था, तो सब लड़के डर गए कि सामने मतलब कमांडेंट बैठा है या जो भी अधिकारी है वो सब बैठा है। तो मैं वहीं पर गया दोस्तों। तो मैंने देखा कि मेरा भी की अच्छा है, तो की पे मैंने देखा, मतलब 1 मिनट का डेमो किया, तो मेरे को अच्छा लगा कि चलो भाई लग रहा है कि शायद होगा। लेसन भी आया था मेरे दिल में, मेरा खुशी हुआ कि चलो भाई अब कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को हो जाएगा। तो उसमें एक दिक्कत थी कि मैंने 1 मिनट मारा रखा था ना, तो उसमें कोड डाला था, मैंने 1 मिनट के ट्रायल हुआ था, मैंने 1 मिनट किया दोस्तों। तो करने के बाद मेरा कट हो गया। तो बोले सर सर सर, तो क्या हुआ सर, मेरा कट गया, कैसे कट गया? तो बोले कि क्या हुआ भाई, चलो ये डेमो था तुम्हारा। तो मेरे जान में जान आया दोस्तों कि चलिए भाई चलो ये डेमो था, नहीं तो मतलब मेरे को नहीं पता था कि डेमो। वो बोले कि अपना डेट ऑफ बर्थ डालो, आईडी नंबर डालो, तुम्हारा स्टार्ट हो जाएगा। तो बोले चलिए ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं कर रहा हूँ। तो दोस्तों मैंने टाइपिंग किया, मैंने जब मैं मार रहा था ना, तो मेरे को, और दोस्तों हाँ, एक वर्ड होता है ना, मतलब एक 10 लाइन वर्ड होता है, 10-15 का, 10-15 वर्ड मारिएगा, फिर जाके इंटर मारना पड़ेगा, फिर 10-15 वर्ड मारिएगा, फिर जाके इंटर मारना पड़ेगा। ये आपको करना जरूरी है। अगर जो कैंडिडेट इंटर नहीं मारेगा तो उसका पूरा पूरा गलती हो जाएगा। जितना भी वर्ड लाइन था ना, इसमें 70 लाइन होता है दोस्तों, 70 लाइन रह रहा है। तो उसके बाद लोग सब बोलते हैं दोस्तों कि बैक स्पेस काम करता है कि नहीं, तो बैक स्पेस जरूर काम करेगा। जैसे मान लीजिए कि मैं रोहित, मेरा नाम हुआ रोहित, ROHIT, तो मेरा आई की जगह पे अगर स्पेस नहीं दबाए हैं, अगर इसमें अगर मेरे 5 वर्ड में या 3-4 वर्ड में अगर मेरा गलती हो गया, अगर बैक स्पेस लेके आप फिर से बदल सकते हैं। अब स्पेस के बाद आप बैक स्पेस नहीं ले सकते हैं दोस्तों। तो ये जो मैंने आपके जो जानकारी था, मैंने आपको वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं। तो ये तो टाइपिंग का हो गया। तो फिर मैंने स्टार्ट किया, फिर सब लड़के बोले कि भाई तुम्हारा, मतलब मेरा 10 मिनट हो गया, सब लड़के बोले कि भाई तुम्हारा कैसा टाइपिंग गया? तो पुलिस वाले जो एक कुलदीप सिंह नाम का, मतलब
सिपाही थे, तो बोले कि भाई तेरे को बैठने से ये तो लग रहा था कि तू टाइपिंग सही करेगा, मेरे को लगा। तो नहीं सर चलिए, आपके तू टाइपिंग में निकल गया। कल चलिए सर, आपके मुंह में घी शक्कर कि आपने जो बोला कि मेरा टाइपिंग निकल जाएगा। तो ऐसे भी मतलब सोचा था कि मतलब मेरे अंदर था कि मैं टाइपिंग निकाल लिया हूं, लेकिन फिर भी एक होता है कि धक धक किया कि शायद एक रूसी कैसा होगा कैसा नहीं, यू मतलब ऐसे 10 प्रकार का टेंशन। तो रिजल्ट का वेट किया मैंने आधे घंटे, जाके पूछा सर क्या हुआ, सर कैसे हुआ, सर कब होगा, रिजल्ट कब आएगा। तो उधर से लेकर आया कि रोहित मिश्रा। तो रोहित मिश्रा ऐसे, तो मैंने सोचा कि जा, लग रहा है कि सबसे छांटने वाले को पहले दे रहा था सब। तो बोले कि रोहित मिश्रा, तो हम ले कि यस सर, ये लीजिए इधर आइए। तो मैंने बोला कि सर क्या हुआ। अरे यार तुम खुश खुश मनाओ कि तुमने 59.30 का स्पीड मारा है। सब लड़के मेरे को मेरा चेहरा देखने लगे, अरे भाई ये लड़का तो 59.30 का स्पीड मारा है। तो मेरे भी मन में मतलब खुशी हुआ कि चलो देखिए, मेरा दिल बाग बाग हुआ कि चलो मैंने 59.30 का स्पीड मारा, यानी लगभग 60 का। मेरा टोटल गलती 70 था। दोस्तों जो मेरे को मिला था मैंने आपको दिखा रहा हूँ, आइए दिखाता। तो दोस्तों देख सकते हैं जो मेरा टाइपिंग का था, मेरा मिला हुआ था डॉक्यूमेंट्स कि मैंने पास कर लिया मैंने। तो आप देख सकते हैं ये जो है रोहित मिश्रा, हरेंद्र मिश्रा, असम राइफल ट्रेनिंग सेंटर दीपू, जो मेरे 10 मिनट मिले। तो आप देख सकते हैं साहब, मैं आपको वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ। तो मैंने 59.30 की स्पीड मारा, जिसमें मेरा 17 गलती हुआ, रॉन्ग टाइपिंग रॉन्ग। उसमें मैंने 593 वर्ड मैंने टच किया। टोटल टाइप वर्ड था मेरा 610। आप देख सकते हैं टोटल लाइन था 70, जिसमें मैक्सिमम वर्ड था 962। तो दोस्तों देख सकते हैं, और जो मेरा ऐसे था आप बिल्कुल आप देख सकते हैं। और उसके बाद इसमें हुआ, उसके बाद मेरे को जब मैंने टाइपिंग पास किया तो मैं बहुत खुश हुआ। उसके बाद मेरे को ये मिला दोस्तों। तो आप देख सकते हैं मेरे को एग्जाम के लिए बुलावा आया, कॉल लेटर फॉर रिटेन एग्जाम असम राइफल टेक्निकल एंड ट्रेड्समैन रिक्रूटमेंट रैली टू 2021 से 2022। तो दोस्तों आपको हम दिखा दे रहा हूँ कि ये देखिए 19/1/2022 को 6 बजे आपको एडमिशन विल बी गिवन आफ्टर डेट अंडर एनी सर्कुलेशंस, मतलब जो भी है वो, मतलब आपको 6 बजे के अंदर मतलब सुबह में आना है, 6 बजे तक आ जाना है असम राइफल डिपो में। मेरे को प्रेसिडेंटिंग ऑफिसर रिटेन एग्जामिनेशन के लिए, और उसके बाद मेरे को मुहर और सब लगा, देख सकते हैं साहब कि मेरे को बुलावा पत्र आया, मतलब दिया गया। तो दोस्तों मेरा बुलावा पत्र मिल गया। तो दोस्तों जो भी जानकारी चाहते हैं मैंने वीडियो के माध्यम से बताया, और मैं भी बहुत खुश हूँ, और मैं भी अपना पूरा तरफ से तैयारी कर रहा हूँ रिटेन के लिए, ताकि मेरा भी रिटेन निकले और शायद मेरिट लिस्ट में मेरा भी नाम आए। तो दोस्तों मैंने आपको असम राइफल के टाइपिंग के लिए बारे में बताया, और अगर अच्छा लगे तो आप कमेंट जरूर कीजिएगा, और उसके बाद भी आपको बताएंगे। तो तब तक दोस्तों अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।